Hello friends, welcome back to my channel Style and Fashion. How are you friends? Hope you all fine. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्टाइलिश अमेजिंग प्योर लेदर एंकल बूट्स डिज़ाइंस के आइडियाज़ लेकर आई हूँ। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही स्टाइलिश अमेजिंग एंकल बूट्स डिज़ाइन है। वन बाय वन आप ये लेटेस्ट एंड ब्यूटीफुल डिज़ाइंस देखें। अगर आपको ये डिज़ाइंस या आइडियाज़ पसंद आते हैं तो मेरा चैनल प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये ऑल डिज़ाइंस बहुत ही पसंद आएंगे। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली नोटिफिकेशन इजीली मिले। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो में और किस तरह के लेटेस्ट आइडियाज़ देखने हैं। Hope you like all designs and collection, and keep watching, keep supporting, keep promoting my channel. And if you want to see other designs like designer dresses, baby dress collection, bodycon dress, western women outfits collection, and jewelry accessories, so you can visit in my channel. All designs is very creative, and thanks for watching my video. Thanks for support my channel. It's a very beautiful, amazing, outstanding, fancy ankle boots design, buckle and beautiful ankle boot design, buckle design and buttons designs, side zip designs. उम्मीद करती हूँ आपको ये डिज़ाइन अच्छे लगे होंगे। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही क्रिएटिव, स्टाइलिश कलेक्शन है। Because the style and fashion is uniquely designed for fashion lovers all over the world. देखते रहिए हमारी वीडियोस को एंड तक और लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बताइएगा ज़रूर कि आपको ये डिज़ाइन कैसे लगे। मिलते हैं अगली वीडियो में और भी लेटेस्ट न्यू कलेक्शन, न्यू आइडियाज़ लेकर। इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच, टेक केयर एंड गुड बाय। थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।